আগামী বাইশে জানুয়ারি শ্রীরাম মন্দিরের প্রাণ প্রতিষ্ঠা উপলক্ষে প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীর আহ্বানে সাড়া দিয়ে দেশব্যাপী চলছে দেশের কানায় কানায় থাকা মন্দিরগুলোতে স্বচ্ছ ভারত অভিযান কর্মসূচি রাম মন্দিরের প্রতিষ্ঠাকে কেন্দ্র করে গোটা দেশ আনন্দের জোয়ারে ভাসছে এবং অপেক্ষা করছে পাঁচশো বছরের অপেক্ষার অবসান ঘটার সেই ঐতিহাসিক মুহূর্তের গোটা দেশের পাশাপাশি আমাদের রাজ্যে অনুষ্ঠিত হচ্ছে মন্দির প্রাঙ্গণের স্বচ্ছ ভারত অভিযান কর্মসূচি শনিবার এমনটাই দেখা গেল ইন্দ্রনগর কালীবাড়িতে এদিনের কর্মসূচিতে উপস্থিত ছিলেন কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী রাজীব चंद्रशेखर एवं उन्ना नेतृत्व आप सब जानते हैं कि दो दिन में भारत के इतिहास में जो 500 साल से हम सब इंतजार कर रहे थे राम मंदिर राम लल्ला का प्राण प्रतिष्ठान अयोध्या में होने वाला है और पूरे देश में एक बहुत उत्सुक माहौल बना है और आज मैं तो पूरा भाजपा के कार्यकर्ताओं के साथ हम सब मिलकर यहां पर मंदिर में आके भगवान के, के दर्शन भगवान से एक तरह से उनके ब्लेसिंग लेकर यहाँ के थोड़ा सफाई का भी काम जो तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने शुरू किया है हम देश भर में करना कर रहे हैं और 22 जनवरी को जो होने वाला प्राण प्रतिष्ठान है उसके लिए बहुत उत्सुक से हम इंतजार करते हैं और आज जय श्री राम की नाराओं के साथ भगवान के सामने हम उनके आशीर्वाद और प्रधानमंत्री मोदी जो जो विकसित भारत बनाने की चेष्टा और उनका जो संकल्प है उसके लिए भी आशीर्वाद हमने मांगा है और हम सबके भलाई हमारे भारत देश एक अच्छा देश बने आगे बढ़े त्रिपुरा तो राज्य भी अच्छा आगे बढ़े